जा रहे ध्रुवा डैम। वीडियो भी बनाया होगा? हाँ बना रहे वीडियो, आ गए वीडियो में आप। हाँ मामा मामा मिनी मार एक ये यस गाइस शटर, बच्चे बच्चे शटर गाइस यहाँ पर। हाँ एक सेकेंड। चलो गाइस हम वेलकम बैक टू न्यू ब्लॉग। तो आज हम जा रहे ध्रुवा डैम। तो हमारे साथ निखिल है, अर्पित है, आर्यन आयरन। तो चलिए गाइस बढ़ते वीडियो में, आलू ध्रुवा डैम पर दिखाएंगे कैसा है वहाँ पर सीन। चलिए बढ़ते हैं, हट जाओ। चलिए गाइस वीडियो लेते हैं हम लोग। कैंकल भाई देखें देखना भाई क्या ही देखना। हाँ हाँ प्रैक्टिस है हम लोग का डेली का। तो जा रहे भाई ध्रुवा डैम, जा रहे ध्रुवा डैम। वीडियो भी बनाया होगा? हाँ बना रहे वीडियो, आ गए वीडियो में आप। हाँ चलो ठीक है चलते ना। चलिए गाइस वीडियो बनाते हुए हम लोग का पहला वीडियो, पहला मतलब ब्लॉग शुरू होते हैं। तो गाइस देखो निखिल को पूरा जुगाड़ है। कोड़िया गाइस, कोड़िया मत कोड़िया गाइस। निखिल देख रहे ऑटो का सहारा लेके अच्छा सीधा। हाँ सीधा सीधा हाँ मिला बाबू मिली मार एक नंबर भाई। मिली मिली मार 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 मिली मार मामा मामा मिली मार एक ये यस गाइस शटर, बच्चे बच्चे शटर गाइस यहाँ पर। अबे अरे ब्रो थक गया, ले चल ले मेरा, लेकिन मेरा बहुत रहने टाइप है। चलिए गाइस ले लेते हैं हम लोग। यस यू डी टॉप या हजारियन फकिंग बिच। बाबू जाएगा ध्रुवा डैम साथ है, जाएगा बाबू ध्रुवा डैम के साथ। चल चल थक गया बेचरा कर लो। चल तो रुकेंगे आगे दूंगा दुकान ले लेंगे तो मुँह पर पूरा फ्रेश रहेगा चुटकी से। गाइस हम लोग आगे चुटकी खाएंगे। 30,000 का था हीरो स्प्रिट। चलेगा चलते हैं लोग, पुलिस आ रहे हैं गिरा देंगे। अरे लोड़ा लोड़ा डर लगता है निब्बा चल रहे वहाँ पर ऐसा मशीनों का। हाँ एक सेकेंड। यहाँ पर कौन था खेलने खेलने? हाँ मतलब क्रिकेट का नाम है उसका एम एस धोनी आता कि? हाँ MS धोनी। अरे मैच कुछ होते रहते हैं। हाँ तो कैसे देख रहे हैं यहाँ पर क्रिकेट स्टेडियम बड़ा सा JSC है ना गाइस, ये सबसे बड़ा स्टेडियम है यहाँ पर। ये गाइस में दुकान से आते हैं, दुकान से आते हैं साइकिल पर रखे हैं। बस पहुँच गए थोड़ा दूर टाइम आगे थोड़ा सा। हाँ हाँ रुके गाइस जगह तो देखो गाइस पहले मच चुके हैं थोड़ा जगह एक वीडियो हो जाए। हाँ चलेगा वीडियो हो जाए, चलेगा थोड़ा टाइम आता है वीडियो शुरू हो जाए हमारा। हाँ
हाँ तो गाइस धुरवाड़ा पहुँच चुके हम लोग। अच्छा आज खाली अच्छा हाँ हाँ मैं चलो ना सुनो पहले आगे जाएंगे खाली है ना मतलब पूरा खाली। तो आर्यन आ चुके गाइस कैसा लगा पहुँच गए गाइस धुरवाड़ा ऊपर चाट मैं लेकिन देखो आज तो दिक्कत यही है पैसा नहीं गाइस इसीलिए गाइस पजवरी गाइस दिक्कत यही है 15 रास्ता गाइस अबे उधर नहीं जाएंगे तो बहुत कुछ आगे आएंगे फिर आगे आना मिली मिली गाइस यहाँ गिरे तो हाँ वन लेन मांग ले गाइस देख सकते गाइस व्यू चुकाट करिए गाइस। ये पहुँच चुके कहाँ पे चले गाइस मिली सुन अरे आगे तक गिरना मत गली गिरना मत साढ़े मत गिरना अपने रिस्क में करो फिर गाइस वीडियो हो जाएगा। चले गाइस वीडियो लेते हुए हमारा check out the scene guys, check out the scene पूरा मस्त एरिया भाई। चलो गाइस हम पढ़ लेंगे आगे मेरे पास गाइस ये रहा मस्त ड्राइवर भाई रिएक्शन जब नहाने के लिए पूरा होता है भाई। गाइस ये रहा ब्रिज यहाँ पर मतलब पूरा सीन है गाइस। और ये रहा ध्रुवा का ग्राफिटी भैया क्या था ग्राफिटी। तो गाइस फाइनल पहुँच चुके हैं ध्रुवा डैम। यहाँ पूरा देख रहे गाइस ग्राफिटी यहाँ पर यहाँ हमको यही देखना था ग्राफिटी गाइस चेकआउट करिए गाइस ग्राफिटी भाई मस्त यहाँ का। वहाँ यहाँ पर ट्रिपियक्स का इंस्टा टैग किया ड्राइंग किया यहाँ पर तब फोटो लेते हैं चलो चलिए यहाँ फोटो लेते हैं। हाँ नहाएगा बोलो गाइस हम सब नहा सकते हैं लेकिन नहाए नहीं आइसक्रीम खाना है गाइस बहुत यहाँ पर गाइस वहाँ एरोप्लेन चलो फोटो जाते हैं। खिंचाओ भाई सच कर दे सपनों को सभी गाइस देख सकते हैं पूरा भाई मतलब गाइस सीन चल रहा है भाई। अब पहुँचे ध्रुवा डैम तो पूरा आराम प्रसाद की आवाज़ देख रहे हैं जा रहा है ले रहा है गाइस तो फोटो लेके जाएंगे अभी। यहाँ पर आर्यन बैठा है गाइस मतलब पूरा व्यू साइकिल पर जा रहा है भाई कहाँ कर दिया दौड़ गया खेल बाय कर रहा है गाइस बैठ के फोटो जाएंगे गाइस व्यू चुकाट कर जाएगा पानी देखिए पानी की लहरें बस गाइस तो अगर अभी निकलते घर गाइस अबे गाइस टच का जा रहा है और ये तुम जगह में जाते घर हम लोग लेट हो रहा है घर अभी बढ़ते हैं हम लोग का लेट हो गया है तो ब्रो चलो चलते हैं भाई चलते ब्रो चलते यार ब्रो कैसा लगा भाई हम लोग भी चलते घर मतलब हम लोग बहुत बुरा कर लिया स्टूडेंट्स तो अभी लोग निकलते घर लेट भी हो रहा है बेचारे से उठा खाएगा ठीक है गाइस तो आपको मिलते हैं कि नहीं ब्लॉग में कल बाय बाय।